स्टिलबर्थ, यानी कि गर्भावस्था के 20 सप्ताह बीतने के बाद अगर बच्चा पेट में ही मर जाता है तो इस स्थिति को स्टिलबर्थ कहा जाता है। भारत में स्टिलबर्थ से मरने वाले बच्चों की संख्या बहुत ज़्यादा है। साल 2019 में लगभग 3,40,600 बच्चे स्टिलबर्थ से मृत पैदा हुए। भारत में मृत जन्म 175 जन्मों में से लगभग एक को प्रभावित करता है। और वहीं अगर हम यूएसए की बात करें तो हर साल संयुक्त राज्य अमेरिका में लगभग 21,000 बच्चे मृत पैदा होते हैं। इसी पर संगीतता से चर्चा करने के लिए पीजीआई ने प्रिवेंटिंग प्रिवेंटेबल स्टिल बर्थ्स पर नेशनल कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया, जिसमें देश विदेश से गायनिक और फीमेल हेल्थ के साथ ही स्टिल बर्थ सोसाइटी से जुड़े हुए कई अहम डॉक्टर्स ने हिस्सा लिया। फीटस बर्थ, उसके अलग अलग स्तर पर जांच और किन हालातों में बच्चा मृत पैदा हो सकता है, इस पर खुलकर चर्चा की गई। इसके साथ ही किन किन उपायों और न्यूट्रिशन की कमी को पूरा करते हुए स्टिल बर्थ को रोका जा सकता है, इस पर भी चर्चा की गई। I'm Dr. Sushma Chavda from Jalandhar Chavda Nursing Home. Today here I'm in PGI, my own institution, because I was a student of this place, postgraduate. In 1967 I joined this place. So today I'm here to attend the pre-conference workshop and the first national conference on the stillbirth. It is something totally new for the people, because people, they are never taken care of this part of the thing, that when they lose a baby, what are the possible reasons? What I feel, for a lady, it's very, very important to start her health right from the preconception area, maybe I'd say from the adolescent time, because if they are not, you know, in good health, it is just like that. You have an aeroplane and the aeroplane goes with all the passengers without checking up from the engineers. So a lady becomes pregnant, not knowing whether she's hypertensive, she's diabetic, she's epileptic, she's anemic, she's overweight. So preparation for a healthy baby starts prior to marriage, folic acid prior to conception. So there are two very important sides. One is a premarital counseling, another one is a preconception counseling, to save this type of a, you know, situation when a mother carries a baby and the baby dies, and that, I must say, even the mother can die at times. So it is very, very important. So today I'm so happy, it's an international conference with the people there from all over world, and we are discussing and deciding how to share the grief of a mother. So I think, as it was discussed, everybody should know what are the high risk factors, what are the high risk factors in a girl, in a lady, before she becomes pregnant and after she becomes pregnant. And I think the training for mother, mother-in-law, husband should be there, so that the lady is looked after at home and even in the hospital. In my practice, I teach every husband to see how to know the kick count, fetal heart, even taking of the blood pressure. And I make husbands stand in the labor room so that whatever the doctor is doing is being done in front of them. So I think it's a very nice thing, and we are adding to our knowledge and giving people a message that the women's health is the top priority. Thank you very much for the opportunity. To a flow of emotions for the patient who have had stillbirth, because stillbirths are not just the numbers, not just the statistics. They are the dreams shattered of the mothers who have lost their little ones even before they have had a chance to breathe. तुमने आज देखी कैसे मदर्स इमोशनल हो रही थी. सेम हैपन्स टू द ऑब्स्टेटिशियंस हु डिलीवर देम. हमारा भी वही हाल होता है जो उनका हाल होता है, जब बेबी हु इज गोइंग टू कम अलाइव एंड सडनली देर इज नो क्राई, एवरीथिंग इज स्टिल इन द लिवर. सो वी ऑल्सो डू नॉट नो व्हाट टू डू एट दैट. सो दैट इज वाई दिस कॉन्फ्रेंस मार्क्स ए मेजर माइलस्टोन फॉर अवर कलेक्टिव एफर्ट्स टू मेक ब्रिंग अबाउट दिस चेंज एंड मेरा नाम प्रोफेसर तमकीन खान है. मैं जे एन मेडिकल कॉलेज अलीगढ़ से हूँ और मैं स्टिलबर्थ सोसाइटी ऑफ इंडिया, जो इस पूरे रीजन की, इंडिया पाकिस्तान साउथ ईस्ट एशियन रीजन की पहली स्टिलबर्थ सोसाइटी है. एक सोसाइटी जापान में है और इसकी मुझे बहुत दिनों से नीड लगती थी, क्योंकि जब भी मैं ऐसे मरीजों से डील करती थी
तो उनकी कहानी मैं सबको बताना चाहती थी और उनके लिए कुछ करना चाहते थे। और ये सोसाइटी हमने 2 साल पहले बनाई, रजिस्टर करी, और आप मैं खुद सरप्राइज थी जो ऑपोजिशंस के साथ जितने भी काम कर रहे थे हिंदुस्तान के कोने कोने में, उनका जो रिस्पांस था। और सब लोग मेरे साथ जुड़े, प्रोफेसर नीलम हमारी प्रेसिडेंट बनी, डॉक्टर नुसरत अजीज़ हमारी वाइस प्रेसिडेंट बनी, और मैंने एज सेक्रेटरी उसको स्टार्ट करा। इनिशियली हम लोग हर महीने एक वेबिनार करते हैं, कोई इम्पॉर्टेंट कॉज जो स्टिल बर्थ का होता है उसके ऊपर फोकस करते हैं। डॉक्टर आयशा, उन्होंने हमारे लिए हर महीने इसी कॉजेस पे एक एक न्यूज़लेटर निकाला। डॉक्टर असना अशरफ, इन्होंने सबसे ज़्यादा काम करा, जो बैकग्राउंड काम होता है ये इन लोगों ने करा। और उसके बाद हमारे फाउंडर मेंबर्स थे जिन्होंने मुझ में बिलीव करा और उन्होंने मेरे साथ सब चलने को शुरू किए। अपार्ट फ्रॉम वेबिनार्स हम लोगों ने ट्रेनिंग स्टार्ट करी है, डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस में जाकर हम लोग अपने सेशंस करते हैं डेडिकेटेड टू स्टिल बर्थ अवेयरनेस करने के लिए और क्रिएट करने के लिए। और इसके बावजूद, इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट जो काम है जो स्टिल बर्थ सोसाइटी करेगा और जो कल हमारी गाइडलाइंस रिलीज़ होंगी कि स्टिल बर्थ हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, 2 इम्पॉर्टेंट गाइडलाइंस हैं। एक ये कि स्टिल बर्थ जो है उसको कैसे प्रिवेंट करें, और दूसरी गाइडलाइन जो है वो उससे डील करती है कि एक स्टिल बर्थ हो जाने के बाद हम कैसे उसको वर्कअप करें या कैसे उसके आंसर्स ढूंढें कि ऐसा क्यों हुआ। और मुझे उम्मीद है कि जितने भी गायनेकोलॉजिस्ट ऑब्स्टेट्रिशियंस प्रैक्टिसिंग हैं और मेडिकल कॉलेज में हैं, वो सब इस लड़ाई को हमारे साथ लड़ेंगे और हम हर लाइफ को सेलिब्रेट करेंगे जिसमें कोई भी आगे स्टिल बर्थ जितनी हम प्रिवेंट कर सकते हैं, प्रिवेंटेबल स्टिल बर्थ ना। इसमें क्या वुमेन की एज एक फैक्टर हो सकता है स्टिल बर्थ्स का? जी, इसमें एज एक फैक्टर होता है। कुछ बहुत सारे प्रिवेंटेबल कॉजेज हैं, जैसे प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ हो जाना, प्रेगनेंसी में ब्लड प्रेशर हो जाना, ब्लड प्रेशर की बीमारी हो जाना, या बच्चे की ग्रोथ ठीक नहीं होना, या अपनी डाइट का ख्याल नहीं रखना, एनीमिया ख़ास तौर से, और स्मोकिंग, चाहे वो एक्टिव करें चाहे हम पैसिव करें, ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एंटीनेटल चेकअप्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, कम से कम 8 एंटीनेटल चेकअप्स हमको करने हैं, और आखिर के महीनों के जो चेकअप्स हैं वो ज़्यादा ज़रूरी हैं। किसी स्पेसिफिक एरिया या किसी स्पेसिफिक इकोनॉमिक बैकग्राउंड के वुमेन में ये ज़्यादा इशू होते हैं? जी, सोशल इकोनॉमिक स्टेटस जो है वो बहुत ज़्यादा इसको डिटरमिन करता है। एक तो लैक ऑफ उनके पास अवेयरनेस होती है, दूसरा अवेयर हो भी तो कहाँ जाएँ, कैसे जाएँ, एजुकेशन इसको डिटरमिन करती है, पैसे की कमी इसको डिटरमिन करती है, तो सोशल इकोनॉमिक स्टेटस एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट कॉज है। इंडिया में अभी अराउंड कितना फिगर होगी स्टिल बर्ड्स की? स्टिल बर्ड्स की सबसे जो इम्पॉर्टेंट जो हमारे पास है, अगर हम देखें तो जो दुनिया का लिटरेचर कोट करता है वो हम लोगों को एक लीडिंग कॉज ऑफ स्टिल बर्थ, रीजन ऑफ स्टिल बर्ड्स मानता है, क्योंकि बिकॉज ऑफ द शेयर नंबर्स इतनी ज़्यादा हमारी पॉपुलेशन है। तो इसमें बहुत डिस्पैरिटी है कि जो ऑफिशियल डेटा है और अनअकाउंटेड है, क्योंकि सारी डिलीवरीज अस्पतालों में नहीं होती, सारी डिलीवरी जो स्टिल बर्थ्स हो भी जाती है वो रजिस्टर्ड नहीं होती हैं। इसी चीज़ को हमें कम करना है, लेकिन अबाउट 30-40% स्टिल बर्थ्स को इंडियन जो है इंडिया को कंट्रीब्यूट करता है। And they all are preventable. Most of them are preventable. Most of them are preventable. अगर हम antenatal care करें और intrapartum यानी कि delivery के दौरान जो care मिलती है वो हम ठीक से provide करें, और institutional delivery हो, हम घरों पर delivery ना कराएं। Thank you. Thank you so much. आप अपना नाम बोल दीजिए। मेरा नाम सुजाता सिवाच है, मैं PGI में काम करती हूँ, और हमारे जो stillbirths हैं या जो गर्भ में जिनका मृत्यु हो जाती है बच्चों की, वो संख्या हमारे कंट्री में सबसे ज़्यादा है। डिलीवरीज की संख्या भी ज़्यादा है और जो स्टिल बर्थ्स की संख्या है वो भी सबसे ज़्यादा है। तो हमारे को चाहिए कि हम इसको कंट्रोल करने के लिए अवेयरनेस पैदा करें सभी लोगों में, ताकि वो आके डॉक्टर को दिखा सकें टाइमली। और साथ में हम लोग अब जैसे स्टिल बर्थ सोसाइटी ऑफ इंडिया के फोरम के थ्रू हम यहाँ कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, दिस इज़ अ नेशनल कॉन्फ्रेंस, and we are also training and teaching our residents and doctors to be not only to make people aware about the problems which can actually result in a stillbirth in a mother, but also how to prevent it, especially
दोज विच आर प्रिवेंटेबल. लाइक अगर किसी को हाइपरटेंशन है या डायबिटीज़ है मदर को, या पहले उनका बच्चा ख़राब हो चुका है, उनमें ज़्यादा चांसेस हैं दोबारा से वही प्रॉब्लम होने की. तो हमें चाहिए कि हम ये अवेयरनेस लाएं, लोग आके दिखाएं, और जो डॉक्टर्स हों वो अच्छे से ट्रेंड हों, ताकि उस हिसाब से सब कंट्रोल में रखा जा सके, बच्चे की ग्रोथ को का अच्छे से फॉलोअप किया जा सके, और जो केयर जिस टाइम पर चाहिए वो हम अच्छे से दे सकें, ताकि ये प्रॉब्लम स्टिल बर्थ्स की कम से कम की जाए हमारी कंट्री. क्या आफ्टर वन केस ऑफ स्टिल बर्थ जो नेक्स्ट प्रेगनेंसी होती है उसमें कोई पॉसिबिलिटी दिक्कत आ सकती है? बिल्कुल, कई बार ऐसे होता है कि जो प्रॉब्लम एक बार हुई है वही प्रॉब्लम की वजह से दोबारा भी तकलीफ हो सकती है, और भी कोई तकलीफ हो सकती है उसके एडिशनल. तो इस वजह से बहुत ज़रूरी है कि वो डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं, और फर्दर जो भी ट्रीटमेंट है वो उनकी सारे टेस्ट, अल्ट्रासाउंड और ग्रोथ के, बच्चे की ग्रोथ के सर्वेलेंस के हिसाब से आगे हमारी ट्रीटमेंट की जाए. क्या फैमिली अगर इंक्लूड करे विद इन अ प्रेगनेंसी ऑफ वुमेन दैट द होल फैमिली इज प्रेग्नेंट नॉट ओनली हर, विद दैट गिव हर अ सपोर्ट इमोशनली साइकोलॉजिकली? डेफिनेटली, बिकॉज एक मदर एक बहू भी है और एक मदर भी है, और जिस टाइम वो बच्चा उस मतलब शी इज़ एंटीनेटल एंड शी इज़ कैरिंग द बेबी, उस टाइम में उसको और ज़्यादा सपोर्ट चाहिए, स्पेशली अगर मदर पिछली बार उनको कोई ऐसी प्रॉब्लम हुई है जैसे कि उनका स्टिल बर्थ हुआ है, तो उनके अंदर बहुत एंग्जाइटी होती है, स्ट्रेस होता है, डिप्रेशन भी होने लगती है, डर लगता है, वो सबसे ये बात कर नहीं पाती हैं खुल के कि ये भय उनके मन में है, पर वो चीज़ें इफ़ेक्ट करती है उनके हेल्थ को भी. तो इस वजह से हमारे को उनको स्पेशल सपोर्ट देना चाहिए, फैमिलीज़ को भी उनको बहुत अच्छे से सपोर्ट करना चाहिए, ताकि हम एक हेल्दी मदर और एक हेल्दी बेबी, एक हेल्दी फैमिली का आउटकम देख सकें. ताज़ा अपडेट्स और बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें आज प्रकाश टीवी, और बेल आइकन दबाना ना भूलें.